एक, अदरक छाती की सूजन को कम करता है। गर्म अदरक की चाय बनाएं, इसे भोजन में शामिल करें या बस सूखे स्लाइस चबाएं। 2, लहसुन शक्तिशाली उपचार गुण। ताज़ा लहसुन खाने से ब्रोंकाइटिस वायरस से लड़ने में मदद मिल सकती है, लेकिन अगर स्वाद बहुत तेज है तो लहसुन कैप्सूल पर विचार करें। 3, हल्दी, इसमें एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। इसे सलाद पर छिड़के शहद के साथ मिलाएं या चाय के रूप में बनाएं। 4, भाप बलगम साफ करने में मदद करता है। गर्म स्नान या गर्म पानी के कटोरे से भाप लें। 5, नमक का पानी गरारे करने से गले की खराश दूर हो सकती है। गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाएं, गरारे करें, फिर थूक दें। 6, नींद आराम से रिकवरी में मदद मिलती है। गहरी नींद प्रतिरक्षा कार्य को बढ़ाती है, सूजन से लड़ने में सहायता करती है। 7, स्वस्थ आदतें। धूम्रपान से बचें, प्रदूषित क्षेत्रों से दूर रहें, स्वस्थ भोजन करें, व्यायाम करें और हाथ की स्वच्छता बनाए रखें। 8, शहद और नींबू गले की खराश के लिए बढ़िया। शहद के रोगाणुरोधी गुण खांसी की अवधि को कम कर सकते हैं। अतिरिक्त लाभ के लिए चाय में नींबू मिलाएं। 9, अनानास का रस, इसमें ब्रोमेलैन होता है जो सूजन को कम करता है और बलगम को साफ करने में मदद करता है। 10, थाइम खांसी के लक्षणों में सुधार करने के लिए दिखाया गया है। जड़ी बूटी का सार सूजनरोधी और एंटीसेप्टिक लाभ प्रदान करता है।